ये देखिए बैटरी सिग्नल नहीं आ रहा और ब्रेक का सिग्नल भी नहीं आ रहा। और ये देखिए डीजल भी नहीं काम कर रहा है, हीटर भी नहीं काम कर रहा है। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। इंशाल्लाह आज का वीडियो देखें और लाइक करें, शेयर करें, एंड सब्सक्राइब करें। आज का वीडियो है डैन ईसुज़ू सुपर जंबो, इसका वायरिंग लूज कनेक्शन कर रहा है, इसको चेक करेंगे। स्विच ऑन कर देते हैं। ये देखिए हीटर का और ऑयल लेट आ रहा है। ये देखिए बैटरी सिग्नल नहीं आ रहा और ब्रेक का सिग्नल भी नहीं आ रहा। और ये देखिए डीजल भी नहीं काम कर रहा है, हीटर भी नहीं काम कर रहा है। ये देखिए अभी इसको पहले चेक करेंगे फ्यूज। ये देखिए ये सब डायरेक्ट करंट है, इसमें स्विच का करंट आता है स्विच ऑन करने में। ये देखिए सही है, स्विच का करंट सही है। ये सब डायरेक्ट करंट है, सब डायरेक्ट करंट है। ये सब सही है। अभी इधर लगा हुआ है इसका सॉकेट, नीचे से आता है ऊपर। फिर सामने वाला ग्रिल खोल के देखते हैं। इधर मिसमार रहता है, खोल दिया हूँ। देखिए बोल्ट भी टूटा हुआ है। ये कवर सब निकाल देते हैं तो थोड़ा सा रहेगा। ये भी निकाल देते हैं। एसी का ब्लोअर, हवा जाने वाला। ये देखो अभी देखिए स्विच ऑन है, स्टार्ट भी नहीं हो रहा। देखिए स्टार्ट का भी करंट नहीं आता। अभी इधर देखते हैं, इधर ही गड़बड़ है। इसका मिसमार टूटा हुआ है, गफीस बंधा हुआ तो वो गफीस भी टूट गया है। देखें प्लास्टिक गफीस ये भी टूट गया है, इसलिए करंट लूज कनेक्शन हो रहा है। इधर मिसमार लगता है 10 नंबर का, ये मिसमार टूट गया है। अभी गफीस बांध देंगे इसको। तार हिलाने में काम कर रहा, देखते हैं लाइट आया कि नहीं बैटरी का। देखिए बैटरी का सिग्नल और इसका आ रहा है। स्टार्ट हो रहा है। ठीक है, ये दोनों काम नहीं कर रहा अभी। पहले इसको क्लिप बांध देते हैं, बंद कर देंगे गाड़ी। देखिए स्विच में बंद नहीं हो रहा है अभी। स्विच बंद किया हूँ, बंद भी नहीं हो रहा है। देखते हैं बंद। सब यही से प्रॉब्लम कर रहा है। इसको अभी एक गफीस बांध देते हैं। इधर मुस्मर इसका बोल्ट जो है 10 नंबर को टूटा हुआ है, वो स्विच को दबा के रखता है। ये कैबिन का अलग होता है, नीचे शास का अलग है।
चेस्ट का। इसको अभी एक मिस मार के इस जगह से लेके आए और आगे से इधर से जगह का फिर निकाल दिया बाहर। अभी इसमें डाल दिया, इस तरफ से आएगा। ये देखे अभी बंद हो गया, तारला तो बंद हो गया। देखे ये देखे इधर से आया, आगे बांध देंगे, बांध दिया। स्विच ऑन करके देखते हैं। ये देखे सब चल रहा है, हीटर का, बैटरी, ऑयल और ये हैंड ब्रेक का है। ये देखिए डीजल मीटर भी चल रहा है अभी। ये टेम्परेचर का नहीं चल रहा है, अभी स्टार्ट करके देखते हैं। थोड़ा तो हिलना चाहिए, लेकिन स्विच ऑन करने में हिल रहा है। हमारा उठा कैबिन उठा के देखते हैं। इसमें मेरे बंद भी नहीं हो रहा था, अभी चेक करेंगे, बंद कर देते हैं। देखें अभी सही हो गया है, लेकिन टेम्परेचर का एक चेक करेंगे, ये वाला टेम्परेचर वाला। स्विच ऑन ही रख देते हैं, कैबिन उठा देंगे। कैबिन उठा दिया हूँ, टेम्परेचर का है, देखते हैं। ये वाला है टेम्परेचर वाला, तो लगा हुआ है। इसको डायरेक्ट करके देखते हैं। इसका तार जो है येलो ब्लैक, इसको इधर से अर्थ मिल रहा है कि नहीं देखते हैं। सही है, अर्थ सही मिल रहा है। अभी टेस्टर, इसको हटा देते हैं क्लिप, कैबिन उतार देते हैं। उधर डायरेक्ट करके रखा हूँ, फिर भी नीचे ही है। येलो ब्लैक और सिल्वर डॉट है, इसको चेक करेंगे। वो पीस से लगता है टूटा हुआ है। येलो ब्लैक, येलो ब्लैक, ये तार लग रहा है मेरे को। देखिए अंदर साइड में, इसको डायरेक्ट करना पड़ेगा। यही है कनेक्शन है। इसका बोल्ट टूटा हुआ है ना, इसलिए एक गफीज बांध के रखा है। इसको डायरेक्ट भी कर सकता है, अभी देखते हैं चलता है कि नहीं है। यही तार है, नजर आ रहा है। टेम्परेचर का कर देते हैं, अभी देखे चल रहा है। देखे बंद कर देता हूँ, नीचे आ रहा है टेम्परेचर का। वो बोल्ट टूटा रहेगा तो ना गाड़ी स्टार्ट होएगा ना बंद होएगा। स्टार्ट भी नहीं होएगा, बंद भी नहीं होएगा, और स्विच कोई भी काम नहीं करेगा। इधर से प्रॉब्लम रहेगा तो इसके अंदर से ये ऊपर वाले में नट रहता है, नीचे वाले में बोल्ट रहता है। जैसे टाइट करते करते वो पीस को दबा के रख देता है, इसलिए वो टूटा हुआ है। इसलिए गफीज बांध दिया टाइट करके। अभी स्टार्ट कर देता हूँ। देखिए स्विच ऑन कर दिया, देखिए अभी अलग तुल जा रहा है, क्योंकि उधर डायरेक्ट करके रखा हूँ। अभी डायरेक्ट हटा के स्विच में लगा देता हूँ, टेम्परेचर स्विच में। अभी फिर कैबिन उठा दिया हूँ, अभी इसको निकाल देते हैं। फिर इसमें ये देखें, ऐसा अभी लगा दिया हूँ। अभी देखते हैं, ये देखें हिल रहा है। ये देखिए ऑफ कर देता हूँ। अभी स्टार्ट कर देते हैं, बिस्मिल्लाह। टेम्परेचर देखते हैं ऊपर आता है कि नहीं है।
गया है। अभी बंद कर देते हैं। देखिए ये भी नीचे गया है। सही हो गया। आज का वीडियो इतना है। वीडियो पसंद आए चैनल को सब्सक्राइब कर, लेकर शेयर कर दे। तो अल्लाह फिर सलाम अलैकुम।